नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर मेरे चैनल इलेक्ट्रिकल एंड इंस्ट्रूमेंट में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करूँगा सीलिंग फैन के बारे में दोस्तों। जैसे कि आप मेरे हाथ में देख पा रहे हो दोस्तों, ये एक सीलिंग फैन है दोस्तों। इस सीलिंग फैन को कंटिन्यू अगर मैं 1 महीने तक यूज़ करूँ तो हमारा जो इलेक्ट्रिसिटी बिल है, यानी कि लाइट बिल कितना आएगा दोस्तों, वहीं पर बताऊँगा दोस्तों कि कनेक्शन कैसे करेंगे दोस्तों। अलग-अलग सीलिंग फैन रहते हैं दोस्तों, सीलिंग फैन हमारे 3 वायर भी रहते हैं, 4 वायर सीलिंग फैन रहते हैं। जैसे कि आप मेरे हाथ में देख पा रहे हो दोस्तों, ये 4 वायर सीलिंग फैन है दोस्तों। इसका हम कनेक्शन कैसे करेंगे? अगर ये सीलिंग फैन अगर छत में लगा है दोस्तों, तो ये कौन-सी डायरेक्शन में घूमना चाहिए दोस्तों? इसकी सही डायरेक्शन क्या है, टोटली वीडियो में समझने वाले हैं दोस्तों। जो भी दोस्तों हमारे इलेक्ट्रिकल में वर्क करते हैं या बैकग्राउंड रखते हैं, उनके लिए वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। वीडियो थोड़ा-सा भी अगर पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। सबसे पहले मैं बता दूँ दोस्तों कि जो मेरे हाथ में आप सीलिंग फैन देख पा रहे हैं दोस्तों, ये 4 वायर है दोस्तों। इसमें 4 वायर का क्या मतलब होता है दोस्तों कि 2 वायर हमारे जैसे कि रेड कलर के आप देख पा रहे हैं दोस्तों, ये जो है, जो रेड कलर के आप वायर देख पा रहे हैं दोस्तों, ये है रनिंग वाइंडिंग के दोस्तों। वहीं पर आप देखोगे दोस्तों, जो ब्लैक वायर 2 दिख रहे हैं दोस्तों, ये है हमारे स्टार्टिंग वाइंडिंग के दोस्तों। वहीं पर जो व्हाइट कलर के आप वायर देख पा रहे हैं दोस्तों, ये है हमारे कैपेसिटर के वायर दोस्तों। कनेक्शन कैसे करना है दोस्तों, तो जो 2 वायर हमारे रनिंग वाइंडिंग के आ रहे हैं और 2 हमारी स्टार्टिंग वाइंडिंग के आ रहे हैं दोस्तों। आपको क्या करना है दोस्तों, एक हमारा रनिंग वाइंडिंग का वायर लेना है दोस्तों और दूसरा हमारा स्टार्टिंग वाइंडिंग का वायर लेना है दोस्तों, और दोनों को शॉर्ट कर देना है, यानी कि एक कॉमन पॉइंट बना लेना है दोस्तों। फिर क्या करना है दोस्तों, तो जो 2 कैपेसिटर के वायर रहते हैं दोस्तों, तो आपका एक रनिंग का बचा और एक इसका स्टार्टिंग वाइंडिंग का बचा, दोनों के साथ आपको शॉर्ट करके कनेक्शन कर देना है दोस्तों। क्या करना है दोस्तों आपको, जो 2 रेड वायर है दोस्तों, यानी कि जो रनिंग वाइंडिंग के है दोस्तों, दोनों में आपको फेस और न्यूट्रल दे देना है दोस्तों। उस टाइम आपको ध्यान देना है दोस्तों कि जो फैन है वो किस डायरेक्शन में हमारा मूव कर रहा है दोस्तों। आप फैन को नीचे से देखोगे तो आपका एंटी क्लॉकवाइज़, यानी कि घड़ी की उल्टी दिशा में आपका फैन घूमना चाहिए दोस्तों। अगर घड़ी की उल्टी दिशा में फैन घूम रहा है तो आपका फैन सही डायरेक्शन में है दोस्तों। अगर उल्टी दिशा में नहीं घूम रहा है दोस्तों, तो आपको क्या करना है दोस्तों कि जो 2 रेड वायर है दोस्तों, उनको इंटरचेंज कर देना है दोस्तों, जिससे हमारा कनेक्शन सही हो जाएगा दोस्तों। बिना मल्टीमीटर की सहायता से हम कर सकते हैं। फिर बात करने वाला दोस्तों कि सीलिंग फैन को अगर मैं कंटिन्यू 1 महीने तक चलाऊँ दोस्तों, तो जो इलेक्ट्रिसिटी बिल है वो कितना आएगा दोस्तों। तो यहाँ पर बता दूँ दोस्तों कि जब भी इसकी नेम प्लेट आप देखोगे दोस्तों, तो ये है हमारा 65 वाट का दोस्तों। जो भी वाट लिखा रहता है दोस्तों, उस वाट को आपको क्या करना है दोस्तों, किलोवाट में कन्वर्ट करना है दोस्तों। वाट को किलोवाट में कन्वर्ट करेंगे दोस्तों, तो जो वाट रहता है जैसे कि 65 है, तो 65 में आपको डिवाइड करना है दोस्तों 1000 से। तो आपका आएगा 0.065 किलोवाट। जो भी किलोवाट आता है दोस्तों, आप इस फ़ैन को कितने घंटे यूज़ कर रहे हैं दोस्तों। जैसे कि एग्ज़ाम्पल के लिए मान लेते हैं जैसे कि मैं फ़ैन 10 घंटे दिन में और 10 घंटे रात में, यानी कि एक दिन में आपके 24 घंटे होते हैं। 24 घंटे में मैं इसको 20 घंटे यूज़ कर रहा हूँ दोस्तों। तो आपको क्या करना है दोस्तों, जो भी आपका किलोवाट आया जैसे कि मैंने क्या करा दोस्तों, वाट को, जो वाट था 65 वाट का है दोस्तों, इस 65 को हमने 1000 से डिवाइड करा तो हमारा किलोवाट निकला दोस्तों। किलोवाट कितना है दोस्तों, 0.065 किलोवाट। जो किलोवाट आया दोस्तों, उसमें हम मल्टीप्लाई कर देंगे घंटे से, यानी कि आप कितना घंटा इस फ़ैन को चला रहे हैं दोस्तों। मैंने जैसे कि बताया कि मैं इस फ़ैन को 20 घंटे यूज़ कर रहा हूँ दोस्तों, तो आपको 20 मल्टीप्लाई करना है दोस्तों। तो आपका यूनिट बन जाएगा दोस्तों। यूनिट बनेगा दोस्तों, कितना यूनिट बनेगा दोस्तों? 1.3 यूनिट। 1 दिन का 1.3 यूनिट बनेगा दोस्तों। अगर मैं बिल की बात करूँ दोस्तों, तो जहाँ आप रह रहे हैं, जिस एरिया में रह रहे हैं दोस्तों, वहाँ का जो इलेक्ट्रिसिटी रेट है दोस्तों, वो अलग-अलग हो सकता है दोस्तों। हम मान लेते हैं दोस्तों कि हमारे यहाँ इलेक्ट्रिसिटी रेट है वो ₹7 है दोस्तों। तो आपको 1.3 जो यूनिट बना दोस्तों, उसमें आपको मल्टीप्लाई कर देना 7 से, तो लगभग आपका ₹9 लगभग बिल आएगा 1 दिन का दोस्तों। यानी कि इसको मैं 20 घंटे, अगर 24 घंटे में से 20 घंटे सीलिंग फैन को चलाता हूँ दोस्तों, तो ₹9 लगभग बिल आएगा। तो बिल हमारा 1 दिन का तो नहीं आता है दोस्तों, बिल हमारा आता है महीने का दोस्तों। अगर मैं इस सीलिंग फैन को कंटिन्यू 20-20 घंटे, मतलब 24 घंटे में से 20 घंटे अगर कंटिन्यू 1 महीने तक यूज़ करूँ दोस्तों, तो इलेक्ट्रिसिटी बिल कितना आएगा? 1 दिन का ₹9, तो महीने के होते हैं दोस्तों 30 दिन, तो 9 मल्टीप्लाई 30, यानी कि ₹270 के लगभग इस बिल आएगा दोस्तों। अगर इस सीलिंग फैन को मैं कंटिन्यू अगर 1 महीने तक पर डे 20 घंटे यूज़ करूँगा दोस्तों, तो ₹270 के आस-पास बिल आएगा दोस्तों। अब डिपेंड करता है दोस्तों कि आप इस सीलिंग फैन को कितना घंटा यूज़ कर रहे हैं दोस्तों। आप जो घंटा यूज़ कर रहे हैं दोस्तों, जो भी किलोवाट बनता है दोस्तों, उसमें आप मल्टीप्लाई कर देना दोस्तों, उससे आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल आप आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो। फिर बताने वाला दोस्तों, कोई भी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट रहता है दोस्तों, उसका आपको कभी भी मार्केट से परचेज़ करो दोस्तों, तो वो कितना किलोवाट का है दोस्तों या वाट का है दोस्तों, आपको उसका पावर देखना ही ज़रूरी है दोस्तों। इससे हमारा क्या रहता है दोस्तों कि
जैसे कि आपने देखा होगा हीटर हमारा 2000 वाट का रहता है दोस्तों, तो इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा कंज़म्पशन करेगा, उससे बिल भी ज़्यादा आएगा दोस्तों। इस तरह से हम आसानी से कोई भी सीलिंग फैन लेते हैं दोस्तों, कितने भी वाट का हो दोस्तों, आसानी से कैलकुलेट करके इलेक्ट्रिसिटी बिल का पता लगा सकते हैं दोस्तों। तो आई होप कि दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों कि कोई भी सीलिंग फैन रहता है दोस्तों, उसको अगर हमें कैलकुलेशन करना है इलेक्ट्रिसिटी बिल, तो हम आसानी से कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। वीडियो में कोई भी डाउट रह जाए या कोई क्वेश्चन रह जाए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों।